ओ वाह, ये क्या है? ये तो स्पाइडर है। वाह, स्पाइडर किसको गोली मारा है? वाह, स्पाइडर के पास कितनी बढ़िया गन है। वाह, चलो देखते हैं। ओ नो, ये क्या है? ओ नो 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 नो, ये तो जंगली जानवर है। ओ नो नो नो, यहाँ पे देखो कितने सारे जंगली जानवर है, तीन तीन जंगली जानवर। ओ नो नो, तुम ट्रेन की पटरी पे क्या कर रहे हो? ओहो, ये तो बुलेट ट्रेन है। ओ नो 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 नो, चलो इन सबको यहाँ से हटाना होगा। वाह, ये देखो यहाँ पे ट्रक है। चलो इस डंपर ट्रक में इन सबको लोडिंग करवा देते हैं। वाह, चलो तुम भी चलो। तुम यहाँ ट्रेन की पटरी पे क्या कर रहे थे? अभी तुम्हारा एक्सीडेंट हो जाता। जाओ, ट्रक तुम्हें लेके जाओ। वाह, चलो अपनी बुलेट ट्रेन को ऑन करते हैं। चलो। वाह, ये देखो हमारी बुलेट ट्रेन। वाह, ओ वाह, रुको रुको बुलेट ट्रेन, ये क्या है? ओह वाह, ये तो ट्रैक्टर है। जाओ ट्रैक्टर, तुम खेतों में जाके खुदाई करो। जाओ जाओ जाओ। वाह, ओ नो, ये क्या हुआ? मेरा ट्रक तो पलट गया है। चलो जेसीबी से इसको सीधा करवा देते हैं। चलो सीधा करो, जेसीबी सीधा करो और सीधा करो। वाह, ये देखो। ओ नो, ये क्या? ट्रक के अंदर तो ये शेर और बाघ बैठे थे। ओहो नो, शेर के साथ बाघ भी है। चलो चलो चलो, बाघ और शेर तुम चले जाओ। वाह, ये देखो। ओ वाह, ओ थैंक यू, जैसे भी हमारी मदद करने के लिए। चलो। ओ वाह, ये क्या है? ये तो दो दो हेलीकॉप्टर है। वाह, चलो इस हेलीकॉप्टर को उड़ा के देखते हैं। वाह, ये देखो कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर है बच्चों। वाह, चलो चलो चलो, इसको वापस वहीं रख देते हैं। ओ वाह, ये क्या है? जेसीबी। वाह, जेसीबी, अभी हम तुमसे मिट्टी लोडिंग करवाएंगे। ओ वाह, ओहो, ये क्या है? यहाँ पे तो जेसीबी का बकेट है। चलो खुदाई करके देखते हैं इसके अंदर कौन सा पक्षी है। चलो खुदाई करो खुदाई करो। वाह, ये कौन है? चलो देखते हैं। वाह बच्चों, ओहो, ये क्या है? ये तो तोता है। वाह, ये तो ग्रीन कलर का है। वाह, ये तो कलरफुल तोता है। कितनी बढ़िया आवाज करता है। वाह तोते, जाओ जाओ, तुम आसमान में उड़ते चले जाओ। जाओ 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 जाओ। चलो जेसीबी से मिट्टी लोडिंग करवाते। वाह, यहाँ पे तो दो दो डंपर आए मिट्टी लेने। चलो जेसीबी से मिट्टी लोडिंग करवा देते हैं। चलो चलो चलो। ओ नो, ये क्या हुआ? नो, ये देखो बच्चों, मिट्टी में क्या निकला है? वाह, यहाँ पे तो बस निकली है। चलो इस बस को यहाँ खड़ा कर देते हैं। चलो जैसे भी, चलो चलो आगे चलो, इस डंपर ट्रक में मिट्टी लोडिंग कर दो। ओ वाह, जैसे भी, चलो वापस से मिट्टी लेके आते हैं। चलो चलो खुदा, चलो चलो चलो। ओ नो, ये क्या? फिर से एक और व्हीकल्स निकल गया। ओ वाह, ये तो सुपर बाइक है बच्चों, ये देखो। वाह, हमें मिट्टी के अंदर से दो दो व्हीकल्स मिले। वाह, चलो जैसे भी, और उस वाले डंपर में भी मिट्टी लोडिंग कर दो। वाह, कर दो कर दो कर दो कर दो, ये देखो बच्चों। वाह, चलो डंपर ट्रक तुम इनसे लेके चले जाओ। जाओ जाओ जाओ, तुम भी जाओ। वाह, चलो। ओ वाह, ये क्या है? वाह, यहाँ पे तो हाथी है। ओ वाह, ये क्या है? यहाँ पे तो बेबी बैठा है कुर्सी के ऊपर। चलो बेबी, तुम्हें हाथी राजा की सवारी कराते हैं। चलो चलो चलो। वाह, बैठ जाओ हाथी राजा पे। वाह, चलो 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 बच्चों। वाह, ये देखो, बेबी तो हाथी राजा की सवारी कर रहा है। अब नीचे उतर जाओ। जाओ तुम अपनी कुर्सी पे बैठ जाओ, वरना तुम चोट खा जाओगे। वाह हाथी राजा। ओ नो, ये क्या? ये बच्चे यहाँ पे क्या कर रहे हैं? ओ नो नो नो, बच्चों तुम इस गन से क्यों खेल रहे हो? ये गन तो बड़े लोगों की होती है। अभी तुम्हारे गन से खेलने की उम्र नहीं है। अभी तुम पढ़ाई करो, 1 2 3 सीखो। ये देखो। वाह, चलो बच्चों आगे चलते हैं। ओ नो, ये क्या हुआ? नो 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 नो, जानवर ने तो मेरे रैबिट को उल्टा करके उसके ऊपर बैठ गया। ओ नो नो नो, ओ नो, ये क्या? जंगली जानवर तो मेरी फॉरेस्ट गाड़ी के ऊपर बैठ गए। ओ नो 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 नो, हमें इन दोनों को बचाना होगा। चलो चलो चलो। वाह, किसी की मदद लेके आते हैं बच्चों। ओए होए, यहाँ पे तो स्पाइडर आया हमारी मदद करने के लिए। चलो स्पाइडर, सबको गोली मारो। वाह, पहले तो उसको मारो। ओ वाह, चलो इन सबको मेरी फॉरेस्ट गाड़ी से नीचे उतार दो स्पाइडर। चलो चलो। वाह, स्पाइडर के पास कितनी बढ़िया गन है। ये देखो, सबको एक बार में नीचे गिरा दिया। वाह, थैंक यू स्पाइडर। ओए होए, ये देखो यहाँ पर डंपर ट्रक पड़ा है। चलो इन सबको इसके अंदर डाल देते हैं। वाह, ये तो बहुत गंदे जानवर है। इन्होंने तो मेरे रैबिट को पकड़ लिया था। ओ नो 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 नो, चलो चलो चलो। ओ जाओ ट्रक। वाह, ओहो, थैंक यू स्पाइडर, हम तुम भी जा सकते हो। वाह, चलो मेरे रैबिट को सीधा करते हैं। वाह, इसको ऑन करके देखते हैं। वाह, ये देखो कितना खुश लग रहा है अब। वाह, चलो तुम ऑफ होके बैठ जाओ। वाह, तुम फर्स्ट गाड़ी के ऊपर बैठ जाओ। जाओ फर्स्ट गाड़ी, तुम इस रैबिट को लेके चले जाओ। वाह बच्चों।